हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं स्पेशली बनाने वाला हूँ इंडिया का नंबर 1 बर्ड रिलेटेड यूट्यूब चैनल पैरोट दीपंकर का फीमेल पोर्ट्रेट, और वो भी बनेगा पूरा का पूरा 8 लाइन का पेंसिल से। अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, और ऐसा अच्छा वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को फॉलो कर देना मत भूलिए। तो चलो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक ही बात बोलना है आप सभी को। तो ये जो काम मैंने किया है, इसमें क्या क्या मटेरियल्स यूज़ किया वही बात मैं बोलूँगी। तो चलो सुनते हैं। तो मैं आइवरी पेपर यूज़ किया, उसके साथ साथ 8 लाइन का जो पेंसिल मिलता है वही यूज़ किया, और उसके साथ साथ अप्सरा की मैकेनिकल इरेज़र यूज़ किया, और सॉफ्ट इरेज़र जो क्ले इरेज़र बोलता है वही इरेज़र यूज़ किया। एंड जो कॉटन मिलता है, कॉटन का जो स्टिक मिलता है, जो आप लोगों को ईयर में देने को होता है, वो जो कॉटन का स्टिक है वही यूज़ किया मैंने मेरा ये आर्ट वर्क के ऊपर। तो आप सब देखो, अच्छे से समझ जाएगा मैं कहाँ पर क्या क्या चीज़ यूज़ किया। तो देखते रहो। और एक बात फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा हुआ आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना ये कैसा हुआ, और अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके जाना, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को फॉलो कर देना मत भूलिए।
तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यही तक। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।